सब लोगों को प्रभु में नमस्कार। सबसे पहले मैं मंचस्थ अतिथि गण को मैं धन्यवाद देना चाहूंगी उनकी इस बहुमूल्य उपस्थिति के लिए जो उन्होंने हमारे आमंत्रण को स्वीकार किया और इस सभा की गरिमा को बढ़ाने के लिए चर्चा। मुख्य रूप से मैं डॉक्टर सुधा मलैया जी को धन्यवाद देती और उनका नाम सुन करके ही और देख कर ही मैंने मुझे बड़े आनंद की अनुभूति हुई कि जब मैं सागर में एमएससी कर रही थी उस वक्त जूलॉजी में एमएससी करते वक्त मलैया एक मैडम थी वो मेरे साथ थी। आज उस एहसास को मैंने महसूस किया है, उनसे शेयर किया है और कुछ ना कुछ उनसे रिलेशन होगा, उनको पा करके मैं हृदय से बहुत धन्यवादित हूँ। उसके बाद हमारी आज महिला दिवस का ही ज्यादा अभी तो शोर शराबा चल रहा है 8 मार्च से, तो मैडम को लेती हूँ कि मैडम पूजा मकराम रीजनल डायरेक्टर लॉयंस क्लब इंटरनेशनल का मैं स्वागत करती हूँ कि वो आई और आज इस महिला सम्मेलन जो लिंग जो भेद है उस चीज को अधिक से अधिक स्पष्टीकरण करने के लिए और लोगों के हमारे अपने महिलाओं को और आगे प्रेरणा देने के लिए यहाँ अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है उनका भी मैं स्वागत करती हूँ। स्वागत करती हूँ मिस्टर धन्यवाद का जो वाइस चेयरमैन है YMCA के सेंट्रल इंडिया रीजन के, उसी प्रकार प्रेसिडेंट YMCA भोपाल मिस्टर रेजी मैथ्यू जी का और पीपी वर्गीस जी का भी मैं धन्यवाद देती हूँ। रेवरेंड डॉक्टर पीपी जोसफ जी का भी मैं धन्यवाद देती हूँ। पास्टर शीपू थॉमस जी का और अंत में कुरियन थॉमस जी का धन्यवाद देते हुए आप सभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। आपकी उपस्थिति से हम सब एक दूसरे से गौरवान्वित हुए हैं और सच में जो आज का टॉपिक है उस टॉपिक के आधार पर मैं ये कहती हूँ हैप्पी वुमेन्स डे। आपको महिला दिवस सबको मुबारक हो, केवल महिलाओं को नहीं परंतु उनका उनके हम सफर को भी मैं धन्यवाद देती हूँ और उनको बधाई देती हूँ। I greet you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Rightly it is said, if you educate a boy, you educate an individual. But if you educate a girl, you educate a family. The importance of women cannot be overemphasized. The process made by the developed countries is attributed to a great extent to the role that women of these countries have played in this collection. There is no gainsaying the fact that the hands of the rock, the cradle, rules the world. It is therefore true of a country, a nation or community has achieved greatness and women's empowerment has to be properly planned and looked after. According to Pathani Commission, full development of human resources, the improvement of society and for the molding of character of children during the most impressionable years of infancy, the strengthening of women is of greater importance. In Galatians 3:28, it is written like this, we are no longer Jews or Greeks or slaves or free men or evenly men and women, we are the same. We are the Christians, we are one in Christ Jesus. In the Bible, Romans 2:11, it is written like this, for God treats everyone the same. Nowadays, women are no longer confined to the home. They have distinguished themselves in social status as well as religious spectrum of the world. We cannot cite the better example of other than Mrs. Indira Gandhi, our illustrious ex-Prime Minister who led the country through the crisis with confidence and boldness. Our Constitution has given women absolute equality with men. In Article 15, it is written like that, the state shall not discriminate any citizen on ground of sex. In Article 16.1 provides equity of opportunity for all citizens, men as well as women in employment and appointment under the state. The role of women outside the home has become important feature of social and economic life of the country. Greater attention is being paid for women power.
India, YMCA's, NLCA take the Madurai mandate of January 1998. YMCA's of India, in its continued commitment to the objective of Madurai affirmation of the women consultation of December 2003, enjoins upon all its constituent members assuring active, effective, facilitating and advocating for and work towards realization of gender. मैं आप लोगों को यही प्रेरित करना चाहूंगी क्योंकि आगे तो ही मेरे को और मैं हिंदी में और इंग्लिश दोनों में मिक्स करके मैं बताना चाहूंगी कि हमको महिलाओं को किस प्रकार आगे बढ़ाना है. हमारा YMCA महिलाओं के लिए एक अलग विंग, जैसा कि हमारे पूर्व वक्ता ने बताया कि महिलाओं के लिए आगे उत्साहित करने के लिए उनको भी मेंबरशिप दी है. 25% ऑफ द लोकल YMCA दे शुड टेक 25% ऑफ वीमेन इन देयर कमेटी और ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि परमेश्वर ने स्त्री को बनाया पुरुष के पसली से. उसको अगर वो उतना ही इज्जत देता है तो हम लोग भी महिलाओं को इज्जत दें. हमें इज्जत मिल रही है, हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर जब हम जाते हैं इंटीरियर प्लेसेस पे तो वहाँ पर ये दशा देखी जाती है. तो इसलिए आज इस मुकाम पर हम पहुँचे हैं. जब भी हम एक दूसरे से शेयर करेंगे बाद में, अभी इस प्रोग्राम के बाद, तो हम चाहेंगे हर कोई दिल खोल करके समस्याओं को बताएं और समस्याओं के निराकरण हेतु अपने सुझाव प्रस्तुत करें. क्योंकि आज हम उपस्थित हुए हैं, सब डिफरेंट जगह से, अलग अलग जगह से आए हुए हैं, तकलीफ उठा के आए हुए हैं, रात को जगे हैं, पूरी रात ट्रेन में बिताई है, केवल इसलिए कि हम एक दूसरे के हम सफर बन सकें, एक दूसरे की परेशानियों को, दुखों को अब हम आत्मसात कर लें और उन्हें सबके बीच में प्रस्तुत करके उनका निदान ढूंढ सकें. ये केवल फॉर्मल ना हो और पेपर में छपने लायक और रिपोर्ट में देने लायक ना बने, परंतु हमारी जिंदगी का हम सफर बन जाए, हम लोग किसी को कर सकें और उनको आगे बढ़ाएं, उनकी गड्ढों में से निकाल पाएं. मैं ट्रेन में थी तो मैं एक ज्वलंत उदाहरण दे रही थी. जब ट्रेन में उनकी नई नवेली दुल्हन थी और वो शायद यूपी की थी और वो बिल्कुल मैनली पावर यूज कर रहा था, उसको ठंड लग रही थी और उसके पैर भी उभर रहे थे. तब मैंने उनसे कहा कि बेटा इनको चादर ओढ़ा दो. और आंटी मेरे को क्यों बोल रही है? मैंने कहा तुम हस्बैंड हो ना, इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो देखिए आप जहाँ जहाँ भी हैं तो महिलाओं के लिए आप होइए. एक दूसरा उदाहरण है, एक गरीब महिला टेम्पो में बैठी, उसको किसी और दिशा में जाना था, मुझे लेकर कहते आइए मैडम आइए आप भी बैठ जाइए. मैं बैठ गई. मैंने कहा माता जी आपको कहाँ जाना? नहीं इसको उतार देंगे. मैंने कहा खबरदार ये उसको ले जाओ पहले टेम्पो में, ये बैठी थी इन्हें पहले लौट के कर दूंगी, सबको लौट दूंगी, कौन नहीं बैठेगा तुम्हारे. इसी प्रकार प्रियो सबको करना है, हम इसलिए तो आए हैं समाज में कुछ उत्थान करें. कुछ गड़बड़ियां हम देखते हैं, जहां देखते हैं वहां कीजिए आप, कुछ नहीं होता है आपके लिए, लोग फंसेंगे, इट्स नो प्रॉब्लम. पर आप जाने के पहले, दुनिया से अलविदा करने के पहले उसको मर जाए. थैंक यू वेरी मच.